तो गाइस मैंने नाइट विजन कैमरा ऑन कर लिया है क्योंकि एक परछाई पीछे पड़ रही थी, तो मैंने सोचा क्या पता इसमें दिख जाए। कुत्ते भौंक रहे थे, तारे चमक रहे हैं, हमारी फट रही है। गाइस नाइट ड्यूटी करने में बहुत फटती है। ये देखो कितना खतरनाक नज़ारा है। और ये कैसी आवाज़ है? भागो।